दोस्तों ये Vivo V29 Pro अब की बार ऑरा लाइट के साथ एक फ्लैश लाइट भी दे दी और ये ऑरा लाइट कलर भी चेंज करती है और ऑटोमेटिक सिचुएशन के हिसाब से भी कलर चेंज कर सकती है। इस बार Vivo ने V सीरीज पे परफॉर्मेंस से बहुत ज्यादा ध्यान दिया। ये वेवी डिजाइन इसका बहुत क्लियर लगता है। 3D पार्टिकल्स वाओ। इसमें 6.78 इंच का 3D कर्व्ड 1.5 के एमोलेड डिस्प्ले 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। अब की बार Vivo ने V सीरीज में तगड़ी परफॉर्मेंस दे दी है एंड यहाँ पर मिल जाता है MediaTek 8200। इसका अंतुतु बेंचमार्क इसको 9 लाख आता है। अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो VGMI HDR 60fps पे खेल पाओगे। इसका 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिल जाता है, 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल मिल जाता है। सेल्फी कैमरा 50 मेगापिक्सल का आता है, 50 वॉट की चार्जिंग के साथ आता है। इसका कैमरा टेस्ट नेक्स्ट वीडियो में। तो फ्रेंड्स ऐसी ही अनबॉक्सिंग के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।